सब्सक्राइब करें माय फार्मा सपोर्ट चैनल को और बेल आइकन का बटन दबाइए मेरी आने वाली वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। दोस्तों इस समय मौसम में चेंजेस होने लगे हैं, जिसके कारण हम लोगों को कॉमन कोल्ड, खांसी, चाहे वो सूखी खांसी हो या फिर गीली खांसी हो, इस तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है, जिसके चलते इस वीडियो को बना रहा हूं। दोस्तों आज का मेरा टॉपिक है सिरप फॉर ड्राई कफ एंड फॉर वेट कफ। दोस्तों जैसा कि मैंने वीडियो में बताया, मैं आज इस वीडियो में बात करने वाला हूँ एक ऐसे कफ सिरप की जो कि खांसी को दूर करता है और शरीर को आराम दिलाता है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सोमेश और आप देख रहे हो माय फार्मा सपोर्ट। दोस्तों जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, यह एक सिरप है जिसका नाम है गिरलिंटस। यह एक पॉपुलर कंपनी है, वार्डेक्स फार्मास्यूटिकल कंपनी द्वारा बनाया गया एक बेस्ट क्वालिटी प्रोडक्ट है। यह सिरप हर तरह की खांसी, जैसे सूखी खांसी यानी ड्राई कफ, एलर्जिक कफ, स्मोकिंग कफ, ब्रोंकाइटिस और कोल्ड से होने वाली खांसी में बेहद असरकार है। दोस्तों यह कफ सप्रेसेंट सिरप है, एंटी ट्यूसिव सिरप है, एंटी एलर्जिक कफ सिरप है। दोस्तों यह 100 ml की ग्लास की बोतल में आता है। दोस्तों जानते हैं इसके कंपोजिशन के बारे में कि इसमें कौन कौन से इंग्रेडिएंट मिलाए गए हैं। दोस्तों कंपोजिशन बताने से पहले मैं एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन का भी बटन दबाएं। दोस्तों बात करते हैं कंपोजिशन की, तो इसमें डेक्स्ट्रोमेथोर्फन, हाइड्रोक्लोराइड, क्लोरफेनिरेमिन मिलेट यानी CPM, गुआफेंसिन और अमोनियम क्लोराइड आदि से मिलकर बना है। दोस्तों इसमें डेक्स्ट्रोमेथोर्फन ड्राई कफ का इलाज करता है, CPM यानी क्लोरफेनिरेमिन एलर्जिक सिम्टम्स को दूर करता है, गुआफेंसिन कफ एक्सपेक्टोरेंट है, एंटी ट्यूसिव है और अमोनियम क्लोराइड एक्सपेक्टोरेंट का काम करता है। दोस्तों इस सिरप की सबसे खास बात यह है कि यह नॉन नार्कोटिक कफ सप्रेसेंट सिरप है। इसके यूज़ करने से आपको किसी प्रकार की ड्रोजीनेस नहीं आएगी। यह सिरप खांसी से आराम दिलाने में असरकार है। दोस्तों बात करें इसके प्राइस की, तो यह 100 ml की सिरप 96 रुपीज़ में आती है। दोस्तों बात करें इसके डोज की, तो यह सिरप एडल्ट के लिए 5 ml दिन में 3 बार ले सकते हैं और अपने निजी डॉक्टर की सलाह से भी इसको यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट और प्रिकॉशंस की, तो इस सिरप की अधिक डोज लेने पर स्टोमक अपसेट हो सकता है। और बात करें प्रिकॉशंस की, तो इसको बच्चों की पहुंच से दूर रखें। इसकी ज़्यादा डोज लेने पर इसके साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं, इसलिए इस सिरप को यूज़ करने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह ज़रूर लें। दोस्तों वीडियो कैसी लगी? अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना और हाँ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, साथ में बेल आइकन का भी बटन दबा देना। और हाँ दोस्तों, अगर आपने ये सिरप यूज़ करी है तो अगर आपको मन में कोई सुझाव या सलाह हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन बाय।